shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. Definition. Theory. Modularity theory, also known as the theory of interdependence and modularity, is a framework for explaining how different parts of a product's design relate to one another and consequently affect metrics of production and adoption. In other words, it is a theory which explains how two modules can be made functional in terms of adaptability. Modularity is a solution exploited at all level of designing system. It talks about the angle should be thought before models are designed. That means designing karne se pehle isko sochna hai, so that all the operational structure, product structure, mechanical structure, hardware, packaging required, microelectronics and software required for those modules are decided pre-designed. To achieve the desirable and usually predictable system benefit as a design strategy, modular appears timeless. Example of ancient kind of modularity by chance or according to their need. Pyramid and Great Wall of China. These are two examples which were set long back when there was no theory at all. But there is a system, here all the modules are created, was properly fitted to each other, making this giant structure possible. And this concept was repeated to get the same result several times. Few key points of this theory of modularity. The number one is module. In a modular based designing, the design need to be broken into standard set of modules, and each module has its own standard condition so that it can fit with other modules. The complexity of these modules are defined set of standard techniques, and the desired result can be given repetitively in the same unique way. All technology, production process, system are predefined so that it can be repeated. It is the theory of adaptability, procedure, drawings and technique. In other words, wherever there is a module, there is a theory, whether it's a software, automobile or anything else. I for a very, very simple example, today we are connecting to Zoom and Zoom is connecting to Facebook. These two different modules are getting connected. This is also because of theory of modularity. If there is no theory,
there is no system, it cannot get repeatedly every time a connection. So those connection is possible only because of the theory of modularity. But here in NPC, we will talk more about the construction aspect of it. So this can be talked in many more aspects, but can be understood by construction aspect, design aspect, and furniture aspect. Disclaimer, as it is too vast topic, so we are discussing only one aspect, that is the modular wardrobe aspect of the theory, when standards are not followed, which can result in great material and labor wastage. So let's take a live example. Tring, tring. Hello. Hello, Yogesh. How are you? I'm good, Sheetal. How about you? All good. Thanks. So have you gone through my designs of my new site? Yes, Sheetal. I checked all designs, but I need a little bit of clarification. Yes, sure. What's that? I need to discuss about the master bedroom. As I check sizes, can you make a little change in them? Are you talking about master bedroom wardrobe? Yep, ma'am. I think size change is not possible, but why? What's wrong? See, as you know that plywood comes in the standard size of 4x8. Now size of this wardrobe is going on bigger side, which is making me to use extra material that will occur wastage. I don't understand this. How? Let me explain you. You have taken the measurement of the this wardrobe. Height is 2550, width is 1300 and depth is 750. Here few mm are extra, which is not a problem. But to cover these extra inches, I need to use extra material, but in less quantity. Now, when I will use the, only less quantity, then rest of the material from extra will go useless. Eventually, I will charge for that also. Oh, I see. But why don't you keep that extra material with you? And you can use that for your another order given by someone else. I know, Shital, you would expect this from me, but this is not that easy and practical for me. It's not necessary that my next order will demand same material and finish. And if I will keep them with me, then condition of this material will not be same till my next order. I have no idea when that extra kept material will come in use. Hence, it's my suggestion that whenever you design any furniture, please then keep in mind some basic dimension of raw material to avoid wastage. Eventually, it's for your own benefit. I got you. But my challenge is that there is a specific niche for this wardrobe. I have designed this wardrobe according to the available size. Well, give me some time. I'll get back to you on this. Okay. Tring, tring. Hello, Sitar. How are you? I was about to call you. What happened to the furniture order? Have you placed that? By when carcass will get delivered? Hello, Amita. I am good. I'm facing a challenge in one wardrobe, in master bedroom. Need to discuss same with you. Okay, sure. Amita, due to inappropriate size of that wardrobe, extra material needs to be used for that by manufacturer, which is happening to wastage. How come? Here few mm are extra in standard size of that wardrobe. To cover these extra mm, manufacturer need to use extra material, but in less quantity. Now when he will use only less quantity, then the rest of the material will go useless. He's saying that he will charge for that extra material from us. Okay, let me speak to the manufacturer. Can I arrange a conference call for you? Yes, sure. Okay. Tring, tring. Hello. Hello, Yogesh. I have taken my architect on call. Can you please share your concern in detail? Sure, ma'am. Good evening, ma'am. Good evening, Yogesh ji. How are you? Fine, ma'am. Ma'am, this is a little different problem I have.
That's not like आपका जो design size आपने मुझे दिया है, that is 1300 into 750 into 2550 mm का wardrobe. Now my problem is that the plywood which I'm getting or the laminate which I'm getting is normally of the size 1220 by 2440. So there's some extra requirement. So now to adjust this wardrobe size, either I need to use two plies, like there are extra supply material need to be needed. So ma'am, how to go about it? Because I will be charging that for extra. My last budget will, I cannot manage that. So I need to charge you extra. Because there is a problem in term of, if you will see, the issue of depth is there, because normally we take 600, half ply we normally take, but yours is like two-thirds, that is 750 mm. So that is an issue of depth is there. Then there's an issue of height. Normally my wardrobe size available with me is 2440. Now you have given me 2550. So in that means I have to make it in two pieces, up and down. And even the issue of width, you have charged more than 2400. So now to make 25550, I need to make three shutters. So there's an increase in the width also. Okay, Yogeshji. Now I understood that. Please check what can be done based in this scenario. And Sita, you can take a call on this. Okay, Amita. I think we have to make compromise in this scenario, either with extra material or with wastage of space. Well, Yogesh, I will call you later on this. Okay, ma'am. Thank you. Thanks. Amita, I need to mention one more point here. Yes, sir. In the same room, as you can see, the column, which is clearly visible in almost middle of the bed back wall. Due to this hurdle, I'm unable to place bed. If this column would have been on the side, then I could have designed a wall paneling here to hide this. But this is at a very awkward place. But this was requirement of structure. However, the column could taken care during civil work. Now you think over that and find out the solution. I am planning to create a wall paneling to cover this column, like I did in these designs. Okay, but this will also cost extra to us. Yes, I understand, but this will definitely beautify bed back wall, and this is the only solution available for this hurdle. Okay, then go ahead with wall paneling. Thank you, Amita. Thank you, Sita. Bye-bye. Bye. So friends, with the help of this presentation and discuss example, we can understand the importance of modularity. With a small, simple procedure which was not followed initially, that what is the size of plywood available at the end of the day, we were not able to actually make a proper decision. So that is the entire industry. If we follow the same rule in standard dimension, then such scenario can be avoided. Last but not the least, let's talk about BIM. BIM. BIM is one of the process of modularity. What is BIM? BIM is Building Information Modeling Process. Across the world, BIM is becoming a crucial and even mandated process to ensure the planning, design, and construction of building. It is highly efficient and collaborative process that allow multiple stakeholders and AEC, architecture, engineering, and construction professionals to collaborate on the planning, design, and construction of a building within 3D model. It can also expand into operation and management of building using data that owner have access to. This data allows owner and stakeholder to make decision based on pertinent information delivered from model. If anyone like to know more about BIM, we will get back to you. Thank you. Thank you. Now let's take the question and answer. So guys, I think and I hope this is a very difficult scenario which we were able to try to explain,
the theory of modularity, and it was not that simple to explain. But and it's a very small example we try to explain you. So if you have any question and answer, you can take it now. Okay, I'd like to ask, when you mentioned that the cost factor goes down. Yep. So as a designer or an architect, if we keep these things in mind, apart from the cost, does the planning of the structure also get affected? It is going to actually affect a lot of things. See, when we talk about theory of modularity, it talks about all the aspects. Agar hum logon ne pehle se plan kiya rahe for every procedure which is going to come to that building, that construction, even the final life, like for example, last screw kaun sa fit hoga, even if that is taken care, so ultimately what will happen, eventually there is no headache, there is no concept of jugaad will come in. When the concept of jugaad will not come in, ultimately it will result in a good quality material, it will result in better performance, it will result in timely delivery, it will result in lots of things will be done, eventually cost and everything will be managed. Yeah, Yogesh, I want to add one more point here. We will save lot of time also. टाइम एंड लास्ट मोमेंट पे जो डिसीजन कई बार साइट पे लेने होते हैं वो हमारा जो हैसल्स हैं हम उनसे काफी अपने आप को सेव कर सकते हैं अगर सब कुछ प्री डिफाइंड होगा और हमें पता है कि टिल स्टार्टिंग एंड एंड हमने इसी लाइन पे चल रहा है हमने एक मॉड्यूल डिसाइड कर रखा है एंड वी नीड टू जस्ट एड दीज टू पार्ट एंड थिंग विल कम इन फ्रंट ऑफ अस दैट्स इट ग्रेट आई वांट टू आस्क वन क्वेश्चन फॉर समबडी आप में से कौन बता सकता है अब हमारे पूरे ई वर्कशॉप के बाद व्हाट इज द थ्योरी ऑफ मॉड्यूलरिटी somebody जिसको कुछ समझ में आया हो Theory of modularity is like basically generate for time saving. Okay. Time saving and material saving. Okay. That's the basic two points, I think. I'd add to this. I think theory of modularity is a very good clarity for all of us as designers and architects to know and estimate idea of the kind of available raw material. And accordingly plan our structures. This will be time saving, cost effective, and even we would avoid a lot of wastages that happen at our sites. So it is something that we do impact in terms of our planning stage, but on the longer run, hamara project ki jo speed hogi wo bahut fast ho jayegi. Another thing that I feel if we are aware ki ek modular मॉड्युलैरिटी के कॉन्सेप्ट से अगर हम एक वार्डरोब प्लान कर रहे हैं या कुछ भी प्लान कर रहे हैं काफी हद तक शायद हम सबके पास एक स्टैंडर्ड कॉस्ट टेंटेटिव रेंज मिल जाएगी टू इवन कैलकुलेट आवर बीओक्यूज एंड लेटर स्टेज पे हियर आई विल ऐड इट टू वन मोर पॉइंट मॉड्युलैरिटी इज नॉट ओनली अबाउट मॉड्युलर इट इज मच मोर देन दैट टू अंडरस्टैंड वन पॉइंट फॉर एग्जांपल जब लिफ्ट हम लगा रहे होते हैं तो लिफ्ट भी एक मॉड्यूल है हमारे बिल्डिंग का जब लिफ्ट हमें लगाना होता है तो हमें पहले केयर करते हैं कि उसका मशीन कहाँ रखेंगे उसके सिस्टम्स कहाँ रखेंगे एंड उसके सब कुछ पहले प्लानिंग करते हैं बट नॉर्मली जब हम फर्नीचर डिजाइन कर रहे होते हैं और फर्नीचर के लिए रूम डिजाइन कर रहे होते हैं तो नॉर्मली हम उस कॉन्सेप्ट को नहीं लेते तो इट्स टॉकिंग अबाउट द प्रोसीजर दैट व्हाइल यू आर डिजाइनिंग फॉर एग्जाम्पल कई बार डिजाइन ऐसे हमने देखे हैं कि डिजाइन हो गया लेकिन वो बेड जहां पे जाना है वो बेड जा ही नहीं सकता वो बेड जो है बाहर हवा से क्रेन से उड़ाया जा रहा है Because there is a problem how to bring that stuff up. So the procedure is not properly followed. So I mean to say anything and everything. It could be anything in the construction industry. Aap sariya kaise niche se upar leke jaate ho, ye bhi procedure hai. Agar ye procedure nahi rakha jayega, to niche se upar jayega kaise? So that is the theory of modularity. Where we talk about any two modules, when need to be fitted. Like for example, I believe I can... Sir, can I add something here? Yeah, Amita. Yeah, actually this concept is for all design. Yes. यहाँ पे हम कोई भी डिजाइन हम करने जाते हैं मान लो कि एक टॉय की ही डिजाइन कर रहे होते तो पहले से हमें पता होती उसकी मेजरमेंट तो ये वो इंटरलॉक हो जाता है सेम एज हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में ये सारी प्रॉब्लम इसलिए आती है जब हम बेसिक प्लानिंग करते हैं एट दैट टाइम वी आर नॉट इंटरक्टिंग विथ एवरी वन
related to our industry, like a structure engineers, modular designer, interior designer, उनके aspects से हमें शायद सारी चीजें पता नहीं होती. यदि हम interconnect हो जाएं सारी चीजों से, then ये सारी problem आएगी नहीं. इसलिए ये थ्योरी काफी अच्छी होगी और ये हमारी टाइम को भी सेव करेगी, हमारे कॉस्ट को भी सेव करेगी. यार बाबू जी, या एज अ फर्नीचर पॉइंट ऑफ व्यू इन दैट एब्सोल्युटली आई एग्री विद द टाइम सेविंग ऑल अदर स्टफ. अबव ऑल इट इज अ पोल्यूशन फ्री. द रीजन इज दैट ऑल द इंडिविजुअल यूनिट्स आर बीइंग मेड समवेयर एल्स एंड बॉट एंड फिक्स्ड different locations. That gives a more pollution free at site location point of view. That is green furniture, we call it. Yep. Yeah. Thank you. Yeah. Yeah, that's exactly what we are trying to say. That anything, it's not only about like normally like theory of modularity is being compared to modular furniture only. It is not that. This is a very fake term. Theory of modularity talks about modules, and every single unit which we are bringing and attaching to that building is a module. जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बहुत छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ यहाँ पे टू मेक इट मोर अंडरस्टैंडेबल. कितने लोगों के पास एप्पल का चार्जर है? हमारे पास जब एप्पल का चार्जर होगा इंटरनेशनल वाला, अब हम हर बार जब जाते हैं कहीं पर भी तो हमें वो प्रॉब्लम आती है हर बार सॉकेट ढूंढने में कि कहाँ लगेगा, और हम कहीं ना कहीं बार बार फंसते हैं कि वो प्रॉब्लम कैसे होगा. हम में से कितने लोगों के पास सी टाइप चार्जर है? अभी सी टाइप चार्जर जितने बार हम ढूंढते हैं हमें दिक्कत आती है, बिकॉज वो कहीं ना कहीं हम अडेप्टेबल नहीं हुए. So the theory says that when you are doing this, अब धीरे धीरे सारे जितने भी एप्लीकेशन जितने भी मोबाइल आ रहे हैं slowly and silently they are moving towards the C type charger, so that everybody is compatible to one go. So this is where we in India we are losing and lacking behind. या आज भी किचन को बनाने में वो सारी दिक्कतें आज भी वही हैं जो आज से 10 साल पहले थी. हर साइड के ऊपर जाओ और कटिंग करके लगाओ, वो फिलर लगा देते हैं हम लोग. बिकॉज देर इज नो, मतलब यहाँ पर मैं ये नहीं बोलूंगा कि आर्किटेक्ट ने गलती करी, आर्किटेक्ट ने बना दिया क्योंकि लेंडर एंड कॉलम सरकार की को दिखाना था तो वो एग्जैक्टली वही लगाया गया, लेकिन इंटरनल वॉल कितना मसाला डालना क्या करना में ध्यान नहीं दिया, बिकॉज सेट ऑफ स्टैंडर्ड प्रोसीजर को प्रॉपरली फॉलो नहीं किया. अगर प्रॉपरली फॉलो करेंगे तो वो आधा इंची का मसाला इधर से उधर नहीं होगा, एंड दैट्स वेयर द होल आइडिया इज दैट द स्टैंडर्ड प्रोसीजर टू टेक दिस क्वेश्चन. If you can guide us apart from furniture, how can we apply modularity in architecture? Yeah, I can. Some examples. Yeah, I can. Sital ji, this here we talk about beam. So beam is a process nowadays. Like in this process, what people are doing in a starting phase, this is a 3D modular software where we are connecting each and every people to cloud. You know, कि cloud के साथ हम connect कर सकते हैं. तो हम यदि मान लो कि as an example, एक architect ने basic concept design की and then वो final plan fix हो गई. Then उसके बाद यदि structure के बंदे ने structure की वो design उनको बनानी है तो क्या होती है ना कि अभी जैसे हमारे इंडिया में हमारे इंडिया में क्या है ना कि हम 2D पे वर्क करते हैं. मान लो हमने एक कॉन्सेप्ट तैयार किया एज एन आर्किटेक्ट, फिर स्ट्रक्चर वाले बंदे ने जब उस प्लान को देखा और उसको लगा कि ये थोड़ी सी डिजाइन में हमें चेंजेस चाहिए, तो वो क्या होती है इंटरकनेक्शन हमें प्रॉब्लम आ जाती है. लेकिन जब हम बीम के थ्रू जब ये काम करेंगे तो एट अ टाइम वो इंटरलिंक होगी. यदि उन्होंने स्ट्रक्चर कंसल्टेंट ने एट अ टाइम उन्होंने कोई भी चेंजेस किया तो एज सून एज पॉसिबल उनके उन्होंने जैसे ही चेंज किया ड्यू टू दैट सॉफ्टवेयर आर्किटेक्चर वाले बंदे को MEP वाले बंदे को XYZ जितने भी बंदे इंटरकनेक्टेड है इवन इफ यू प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एनीथिंग तो वो सारे एट अ टाइम ही उनके पास वो डेटा आ जाते हैं. इवन इनकी हमने कितनी प्लस्टर डालनी है कितनी थिकनेस होनी है कितनी सरिया लगनी है क्या मटेरियल टेक ऑफ होगा ईच एंड एवरीथिंग इज कनेक्टेड लिंक होती है तो वहां पे टाइम सेव होती है. और ये काम ऐसे होता है कि जब ग्राउंड पे साइट पे जाने के पहले ये फाइनल कर देते हैं
और ये ग्राउंड पे जाने के समय और उसके बाद ये प्रॉब्लम ही नहीं आएगी, इसके लिए ये टेक्नोलॉजी अभी काफी स्कोप में है और ये करने से ये सारी प्रॉब्लम हम ग्राउंड पे जाने के पहले ही सॉल्व. देयर इज वन क्लाउड बेस्ड डिजाइनिंग इज डन वेयर द फर्स्ट डिजाइन इज गेटिंग स्टोर्ड. Now every time any design is getting used, it needs to check the compatibility with that the structure design. If anything is not getting fixed with that proper structure, it is giving a warning. For example, agar kisi ne kuch bhi changes karne ki koshish kari, agar plaster ko 1 inch extra kiya, to wo measurement mein exactly bata dega ki there is a problem happening. So that is the cloud designing, and that format is being utilized all across globe and slowly picking up the stage. Slowly we are also coming in. वन मोर थिंग, और ये सारी चीजें एक और हमारे इंडस्ट्री में आनी चाहिए कि जो सारे स्टैंडर्ड लाइक अ प्लाईवुड एंड ईच एंड एवरीथिंग विच रिलेटेड टू आवर फर्टिनिटी, तो वो सारे लोगों को ये नॉलेज हो जाती है तो ये जो मिस्टेक्स होते हैं वो थोड़े कम हो जाएंगे या होने ही बंद हो जाएंगे. What is the solution considering the model? See, actually, very frankly, it can be done. See, but there is, we have to use either two things. Hum log kya karenge? Ek beech mein ek partition aur lagayenge and instead of two shutters, three shutters bana denge. So that way I can adjust it out. And instead, jaise height hai, height ko abhi single shutter rakha hua tha, main double shutter kar dunga. Normal parameter mein, either I'll take a different material. There are different material also available in different size. What size ke plywood milte hain, main wo kar sakta hu. बट हियर वी आर ट्राइंग टू से कि अगर उनमें क्या कहीं ना कहीं हमें अगर 8x4 की वार्डरोब लेनी है तो हमें स्पेस भी 8x4 का ही मिले. अगर वो अगर 4 इंच का जगह अगर आपने एक्स्ट्रा कर दिया तो या तो मैं वो फिलर लगाऊंगा. एक्चुअली क्यों ये समझाना जरूरी है, नॉर्मली ये माना जाता है कि डिजाइनर आर सपोज टू बी स्पेस सेवर. दे आर एक्चुअली अगर परिभाषा जानी जाए तो हम ये मानते हैं कि इंटीरियर डिजाइनर आर द वन हु मैक्सिमाइज द स्पेस. अब प्रॉब्लम यहां ये है कि 4 इंच की जगह अगर मैं खाऊंगा तो जो क्लाइंट है ही विल ब्लेम मी कि यार आपने मेरी 4 इंच की जगह खा गए. तो दैट्स द प्रॉब्लम व्हिच वी आर एक्चुअली फेसिंग इन द टोटलिटी. सो यू नीड टू रियलाइज कि व्हाट मिस्टेक एंड वेयर इट हैपेंड. हम जुगाड़ कर सकते हैं, देयर आर जुगाड़ वी डू इट एवरी डे, वी मेक अ किचन विद द जुगाड़, बट दैट जुगाड़ स्टैंडर्ड मेक अल्टीमेटली किलिंग द सम स्पेस. एम आई क्लियर अमेन जी? योगेश जी, आई हैव वन क्वेश्चन. या सर, फॉर टू मॉडल मॉड्युलरिटी को पॉपुलरिटी करने के लिए हम लोग को क्या करना चाहिए सर? इसके लिए जो हमारे को लगता है, अगर हम जितने मॉड्युलर वाले हैं वो अपना सेट ऑफ प्रोसीजर्स बनाए, अपना एसओपी बनाए और हर आर्किटेक्ट को दे अपने स्टैंडर्ड कि सर इस स्टैंडर्ड में आप काम करो, इससे हमें हमारे को ईजी रहेगा. वो अपने स्टैंडर्ड दे कि हम जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर कोई सॉकेट बना रहा है तो स्टैंडर्ड दे रहा है, कहीं ना कहीं इंटरनेशनल मार्केट में स्टैंडर्ड जा रहे हैं, ऐसे हम भी अपने स्टैंडर्ड दे कि सर ये सब चीज आप ध्यान रखें. और कंप्लीट एनपीसी उसका एक ऐसा तरीका है जहां पे हम बात कर रहे हैं जब सबको इकट्ठे हैं, तो कंस्ट्रक्शन गाय, स्ट्रक्चर मेकर्स, द कॉन्ट्रैक्टर्स, एवरीबडी नोज कि वो जो एक्चुअली होता है कि आप देखो प्रॉब्लम कहां है. प्रॉब्लम डिजाइन में नहीं है. अगर मैं ये बोलूं कि प्रॉब्लम आर्किटेक्ट कर रहा है तो नहीं, गलत बोल रहा हूं. कॉलम एंड लेंटर बिल्कुल सही जगह पड़ा है. दिक्कत तब आई है जब इंटरनल वॉल क्रिएट किया गया. अब इंटरनल वॉल क्रिएट करने में हमने ध्यान नहीं दिया. तो ध्यान को हाईलाइट करने के लिए सेट ऑफ स्टैंडर्ड प्रोसीजर बहुत जरूरत है. और इफ स्टैंडर्ड सेट ऑफ प्रोसीजर रहेगा तो वो ध्यान दिया जाएगा. दैट्स इट. दैट्स वन ऑफ द वे आई थिंक. शीतल माइट एंड अमिता माइट गिव मोर एग्जांपल और एनीबॉडी फ्रॉम फोरम कैन गिव सम आइडियाज. Yeah, I like to answer about Ayushi question. She is asking about paper furniture. It is be considered deliver as one of the unit of modular furniture. Yes, it can. Or yahan pe is like is kind of origami design. So like इसके लिए हम यदि हमने पहले से ही सारी डिजाइन यदि हमने सॉफ्टवेयर में कर ली है और उसके डायमेंशन हमें पता है तो इसके साथ हम ये भी कर सकते हैं, मान लो कि वेस्ट मटेरियल को भी यूज कर सकते हैं इस फर्नीचर डिजाइन में. हमें ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हम एक न्यू पैनल ही उसके लिए यूज करें. तो ये सारी चीजें यदि हमें पहले से पता होती हैं और आप किसी वेंडर के पास जा रहे होते हो तो आपको कॉस्ट इफेक्टिव भी आएगा कि आपको पहले से मेजरमेंट पता है और यू कैन
order waste material for this kind of design. I'll now take a question of Sanchita ji. Are all modular people following the same standard? See, actually, there's a majboori. अगर एक बास्केट का साइज फिक्स है तो बास्केट को फिट करने ड्रॉर फिक्स करना ही पड़ेगा. अगर एक एक अगर फॉर एग्जांपल तौर पे अगर आपका हिंजेस का साइज फिक्स है कि वो कितने डिग्री पे कटेगा तो वो उसको शेड कर सकता ही नहीं है, तो वो फिक्स वहीं पर आएगा. अगर एक चैनल को 20 इंची का चैनल कितना मार्जिन में लगना है वो फिक्स है, तो चेंज हो ही नहीं सकता. तो कहीं ना कहीं मेरा कहना था जब उसका मॉड्यूल मॉड्यूलर का मॉड्यूल फिक्स हो गया तो मॉड्यूलर अपने आप फिक्स हो गया. ऐसे हम यहाँ फर्नीचर इंडस्ट्री की बात करें, मॉड्यूलर नहीं, मॉड्यूलरिटी टॉकिंग अबाउट दैट. वो जो मॉड्यूल अब बना, अब समझना प्रॉब्लम क्या हुई. मॉड्यूलर ने एक मॉड्यूल बनाया यूजिंग अ लॉट ऑफ मॉड्यूल्स, एक मॉड्यूल नया बन गया. अब वो जो नया मॉड्यूल है एक मेरे एग्जिस्टिंग मॉड्यूल से फिट होना है. द प्रॉब्लम इज दैट एग्जिस्टिंग मॉड्यूल था जहां वो ढांचा बना हुआ था, मॉड्यूल जाके लगना है. अब वो मॉड्यूल जो वहां था वो अडेप्टेबल नहीं. तो टू मेक दैट एरिया अडेप्टेबल, now we need to understand that हमें वहां उस एरिया को अडेप्टेबिलिटी लाना है instead of मॉड्यूलर को अडेप्टेबिलिटी में. हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि मॉड्यूलर को एवरी डिफरेंट मॉड्यूलर को हम कहीं ना कहीं इंडिया में ये प्रॉब्लम यही आ रही है कि मास्क क्यों नहीं कर पा रहे. आज के टाइम पे अगर 4000 फ्लैट की सोसाइटी है तो मेरे समझ में 400 वैरायटी 400 नहीं 4000 उसको अलग अलग ड्रॉइंग करनी पड़ेगी, अलाइनमेंट करना पड़ेगा टू फिट दैट किचन. तो एक डिजाइन के साथ 4000 फ्लैट नहीं बन सकते. कहीं ना कहीं जुगाड़ करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं काटना पड़ेगा, कहीं ना कहीं फिटिंग करनी पड़ेगी. वो प्रॉब्लम इज द बिगेस्ट जड़ ऑफ इंडियन मॉड्यूलर विच इज नॉट एबल टू सर्वाइव फॉर इंटरनेशनल क्वालिटी. दैट इज समवेयर हम लोगों को अगर मास्क के लिए रोहित वांट टू कम इन. सो जस्ट वांट टू ऐड ऑन दिस, सो बेसिकली मॉड्यूलरिटी आई नेवर एक्चुअली न्यू व्हाट इज मॉड्यूलरिटी अनलेस आई हर्ड अबाउट मॉड्यूलर किचन. You know, when I actually worked or had a, you know, stint with architecture, I heard about modular kitchen. Now, yes. How modular kitchen is, you know, in synchronization with modularity can... See, it is a very interesting subject. I just want to understand, there are two things to modularity. Yes. One is the essence of time and the other is economics. No. Modularity means, understand the point. It means there are set of procedure and standard. If we use those set of standard and procedure, this thing can be repeated n number of time and give the same result. So that is modularity. See, for example, when you fix a switch, a socket in a switch, आपको सिर्फ उठाना लगा देना है. अगर हर बार स्विच में सॉकेट लगाने के लिए आधा घंटा जुगाड़ करना पड़े और फिर वो फिट करे तो क्या होगा कि आप कहीं ना कहीं डिमोरलाइज हो जाएंगे स्विच एंड सॉकेट यूज करने में. That is what exactly is the problem right now in Indian modular kitchen. जो किचन बना वो मॉड्यूल बन गया, लेकिन उसके आगे जहां पे वो फिट होना है वहां थ्योरी ऑफ मॉड्यूलरिटी उसकी काम नहीं करी. वो सॉकेट जैसे फॉर एग्जाम्पल हार्ड डिस्क है, अब हार्ड डिस्क जब लगाया जाता है तो उसमें स्क्रू जो छेद में वो लगेगा वो भी कई सेट ऑफ प्रोसीजर में लिखा हुआ है. मॉड्यूलरिटी में किचन मॉड्यूलर में अगर मुझे एस क्राउजर लगाना है या मैजिक कॉर्नर लगाना है तो आई न्यू दैट आई हैव टू लीव अ स्पेस ऑफ 1050 mm. राइट. उससे कम नहीं छोड़ सकता क्योंकि उससे कम में उस मॉड्यूलरिटी में उस बक्से में वो फिटिंग आएगी नहीं. राइट राइट. सो देयर आर सर्टेन कंडीशंस जो ऑलरेडी सेट अप इन प्लेस है. राइट. सो अ मॉड्यूल ऑफ 300 और 600 mm और 900 mm, 1200 mm. तो बेसिकली हार्डवेयर इंडस्ट्री ने तो मॉड्यूलर किचन को उस तरीके से सपोर्ट किया हुआ है. राइट. 100%. राइट. इफ आई हैव टू टेक अ किचन डेप्थ ऑफ 16 इंचेस और यू नो सॉरी 18 इंचेस और 24 इंचेस तो मुझे पता है कि कितना चैनल कौन सा लेना पड़ेगा क्योंकि मैं यही डेप्थ ले सकता हूँ. राइट राइट. लेकिन अगर मुझे 30 इंच की किचन बनानी है तब मेरे लिए दिक्कत है. नहीं, सर वहाँ पे हम वो सारे स्टैंडर्ड यदि 3x3 की किचन होगी तो हाँ. उसके स्टैंडर्ड मॉड्यूलर किचन में फिट आते हैं या नहीं आते उसके अकॉर्डिंग ही हम डिजाइन करेंगे तो वो प्रॉब्लम इन फ्यूचर नहीं आएगी. मतलब कहने का मतलब क्या ये हो रहा है या ये हम बोलना चाह रहे हैं, लेट मी क्लेरिफाई, या हम ये बोलना चाह रहे हैं कि मॉड्यूलरिटी यही बोल रही है कि जब वो बिल्डिंग डिजाइन करे तो जो बिल्डिंग जब डिजाइन करे तब आपने इस सेट ऑफ प्रोसीजर को याद रखना है कि किचन में क्या क्या चीज लगती है. तो अगर आपने उस समय उन प्रॉब्लम को डिस्कस कर लिया पहले ही और अगर आपने तभी वो प्रोसीजर में ले लिया
तो अगर फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसी चीजें जो नहीं बन सकती उसको हम पहले मना कर देंगे, और अगर बन सकती होगी तो पहले ही करेंगे। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर 600 के 12 बास्केट अगर लगने हैं तो हमारे को टोटल जगह कितनी चाहिए, हमें एग्जैक्टली जगह चाहिए 72,000 mm जगह चाहिए। लेकिन अगर वहां पर अगर 74,000 mm जगह है या 71,000 mm जगह है तो कहीं ना कहीं जुगाड़ आएगा। लेकिन अगर हमारे पास एग्जैक्टली जितनी स्पेस अवेलेबल है उतना ही मिल जाए तो ना इधर 1 mm स्पेस वेस्टेज होगी ना 1 mm स्पेस ज्यादा जाएगा। दैट इज द आइडिया ऑफ मॉड्युलैरिटी। अगर हम वाइल डिजाइनिंग, अगर किचन वाले अपना फॉर एग्जाम्पल लॉट ऑफ किचन मेकर आर राइट नाउ डूइंग इट, दे आर मेकिंग द स्टैंडर्ड बॉक्सेस। नाउ व्हाट हैपेंड, वो स्टैंडर्ड बॉक्सेस तो होते हैं लेकिन जब फिट करने जाते हैं तो जुगाड़ लगाते हैं। दैट जुगाड़ इज अ प्रॉब्लम। जुगाड़ नहीं लगाना चाहिए, हमारी अडैप्टेबिलिटी होनी चाहिए। But that is a side issue, na? It is not the modularity issue. Sir, here sir, I am going to take this question. Actually, में जब हम एज एन आर्किटेक्ट जब डिजाइन करते हैं तो हमें यदि ये सारी चीजों के बारे में पहले से पता होता है तो वाइल डिजाइनिंग ओनली इफ वी टेक केयर ऑफ ऑल दोज थिंग्स देन वी कैन रिड्यूस दिस चैलेंजेस आफ्टर लाइक कंस्ट्रक्शन। ये जब पेपर वर्क करते तभी यदि हमने ये सोच लिया तो वो साइट पे जाने के टाइम पे वी कैन रिड्यूस दिस प्रॉब्लम। बट देन जो अगर 11 फुट का किचन आया नक्शे में, हाँ जी, बेसिकली तो आई एम आउट ऑफ मॉड्युलैरिटी। क्या जैसे 11.5 या 10.5 फुट का किचन आया, हाँ, तो आई एम आउट ऑफ मॉड्युलैरिटी। इट इज नॉट अबाउट हाउ टू आउट ऑफ मॉड्युलैरिटी, यहाँ पे आप गड़बड़ हो गए। देखो हमें ना, आपने वाइल मेकिंग द 11.5 फुट का किचन आपको मालूम होना चाहिए कि आप इसमें क्या प्लान कर रहे हो, सो दैट यू कैन एडवाइज इनिशियली, सो दैट लेटर ऑन स्टेज में जाकर के हम उस इश्यू में ना फंसे कि आपने 11.5 फुट पे क्या चीज देना चाह रहे थे, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आपने डिजाइन किया है तो आपके माइंड में था कि मैंने क्यों डिजाइन किया। तो अगर वो मुझे एसओपी मिल जाता कि आपने ऐसे डिजाइन किया है एंड डूइंग दैट वॉज इन योर माइंड, तो वाइल आई एम डिजाइनिंग दैट किचन और अ डिजाइनर कम्स इन टू डिजाइन दैट किचन, दे माइट नो दैट प्रोसीजर देन, तो इट विल बी रिवर्स देन कि आपने सॉकेट तैयार कर दिया और मुझे कहा स्विच बना दो तो मैं स्विच में लगा दूंगा। बट इट हैज टू बी रिपीटेड, एक बार के लिए नहीं। सो कमिंग टू योर पॉइंट, दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन इज कि मॉड्युलैरिटी इज बेसिकली द लाइन व्हिच आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज दैट मॉड्युलैरिटी इज इंडिपेंडेंट ऑफ द स्पेस। Yep. It is a set of guidelines, yep, to be used to make or determine the yes, condition of that space, the yes, design of that space. Yes. The module, yes, can be 1x1, 6x6, 2x2, 3x3. So it can be anything. It is like mathematics. Right. But it's pure essence is to cut the cost of production, and also it should, yeah, be quick time based. और हम बहुत डेप्थ में बहुत ज्यादा नहीं जाना चाहते। योगेश जी, योगेश जी, प्लीज मयंक, वार्डरोब पे चलेंगे वापस, ठीक है? वो शायद मुझे भी और सबको एक ना एक एग्जाम्पल देगा लाइव, ठीक है? अगर उस वार्डरोब को जो आपने बताया था साइज 1350 को हम कर देते हैं 1200, ठीक है, उसको 1200 कर देते हैं, हाँ, और 2550 को 2400 कर दिया, हाँ, और जो 750 की डेप्थ थी आपकी उसको हमने 610 कर दिया, 610 से में नहीं होगा, 600 करना पड़ेगा, ठीक है? दोनों With that, your modularity जो है वो meet होती है नहीं होती है? नहीं नहीं सर, आप समझे ना, ये ना actually modularity पे नहीं बात कर रहे, कुछ और बात कर रहे हैं। आप समझो modularity, modular की बात नहीं कर रही। Modularity ये बोल रही है कि अगर हम डिजाइन करते वक्त अगर हमने ये चीज ध्यान रखा होता कि भाई 8x4 की वार्डरोब को लगाने के लिए बनाने के लिए क्या प्रोसीजर चाहिए और वो कैसे फिट होगा। यहाँ 8x4 वार्डरोब की बात हो रही है कि अगर ऑर्डर 8x4 वार्डरोब का गया है और 8x4 वार्डरोब अगर हमें लगाना है तो वहां कितना स्पेस छूटना चाहिए, इसकी जानकारी पहले से होनी चाहिए और वो स्पेस उतना ही छुटा हो, सो दैट 8x4 वार्डरोब लगाने में अगर कोई भी दिक्कत आए। मेरे क्वेश्चन है,
वही मैंने वही पूछा आपसे अभी, 8x4 2440 1220 होता है, आप ये बोलिए कि मुझे ये साइज चाहिए मॉड्युलरिटी के लिए, स्टैंडर्ड साइज ये है, आप जब बोलेंगे आर्किटेक्ट को या डिजाइनर को सर स्टैंडर्ड कुछ नहीं है, मैं वही बोलना चाहूँ स्टैंडर्ड कुछ नहीं है, अगर ये बोलेंगे कि मेरे को जो चाहिए मुझे मुझे एक वार्डरोब चाहिए 8x8 की, मुझे एक वार्डरोब चाहिए 7x8 की, तो भी कोई दिक्कत नहीं है उसमें, हम लोग उसको अगर हमारे पास क्वांटम रहेगा या क्वांटम की बात आएगी एक सिंगल पीस में वी कैन, हम लोग जब फॉर एग्जाम्पल व्हाट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू से, अगर आप पूरा समझे, अगर आपको ऑर्डर मिला, आपने ऑर्डर लिया 8x4 प्लाई का, आपने 8x4 वार्डरोब का ऑर्डर लिया और जब आप प्लेस करने गए आपको तब साइट पे जगह मिली, तब वहां 1340x2550 मिली, तब दिक्कत क्या है, वहां एक्स्ट्रा स्पेस छूटा हुआ विच इज नॉट रिक्वायर्ड नाउ, अगर वहां पर अगर आप फिलर भरते हो तो क्लाइंट कहेगा क्यों भर रहे हो, और अगर आपको नया बनाना पड़ेगा तो बिल्कुल नया बनाना पड़ेगा आपको, दैट इज नॉट आइडिया। योगेश सर कैन आई एक्सप्लेन योर लिटिल बिट, मयंक जी ये जो एग्जाम्पल हमने दिया ये मॉड्यूलर फर्नीचर के ऊपर था ही नहीं, ये मॉड्युलरिटी जो ये हमारा कॉन्सेप्ट है ये बताना चाहता है एज एन आर्किटेक्ट, एज एन इंटीरियर डिजाइनर, एज एन एनी वन इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो भी पर्सन है उनको यदि पहले से पता, यदि हमने क्लाइंट को बताया कि इतने इतनी स्पेस की हमने ये डिजाइन की है, तो पहले से यदि आप मान लो कि मॉड्यूलर फर्नीचर कंसल्टेंट से उन्होंने डिस्कस किया कि हमने ये डिजाइन, जब पेपर में हम डिजाइन करें तब की बात है, वो साइट पे नहीं गई, वो साइट पे हमने प्रॉब्लम तब नहीं डिस्कस की, पहले ही डिस्कस कर ली और सारी चीजें जब हमने कंफर्म कर ली तो अच्छा इसको करेंगे तो कैसे करेंगे कि हमारा कॉस्ट रिड्यूस हो जाए, टाइम भी सेव हो जाए और सारी चीजें पहले ही प्लान हो जाए ऑन द पेपर नॉट ऑन द साइट। और ये मॉड्युलरिटी ओनली मॉड्यूलर किचन फर्नीचर और मॉड्यूलर फर्नीचर के लिए नहीं है। मैं अब यहाँ से थोड़ा चेंज करना चाहती हूँ टॉपिक, यहाँ पे यदि हम इस कॉन्सेप्ट को लेके चले तो ये बहुत लाइक ह्यूज कॉन्सेप्ट है। हम जब बिल्डिंग स्टार्ट करते हैं फ्रॉम फाउंडेशन टू टिल फाइनल स्टेज, वो बड़ी से बड़ी बिल्डिंग हो या छोटी बिल्डिंग हो, उसके लिए यदि हमने सारी प्लानिंग स्टेज वाइज की, स्टेज वन स्टेज टू स्टेज थ्री एंड देन पर्सन कंसर्न टू दैट स्टेज, देन वो उस समय हम क्या करते हैं, ये जो क्रैश डिडक्शन होता है, मान लो एक डक्ट बना दी हमने हॉस्पिटल में, वो भी तो हम एक तरह से असेंबल ही कर रहे हैं, फिर उसके अंदर वो फिक्स होती है, बीम के नीचे रन कर रही होती है, तो सारी चीजें यदि हम ये प्रोसेस सारा कुछ पहले से एक अंडरस्टैंडिंग बिफोर हो जानी है और उसको यदि हम किसी सॉफ्टवेयर पे हम वो सारी चीजें क्रॉस चेक कर लेते हैं, माइट बी यू आर नो अबाउट स्टेड प्रो ईटैब एंड ईच थिंग, यदि स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं तो स्ट्रक्चर जब हम चेक करते हैं तो इस तरह से बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, ये ओनली फॉर मॉड्यूलर फर्नीचर के ऊपर ये टॉपिक ही नहीं है, काफी वास्ट टॉपिक है, इसको आगे तक यदि हम सोचते हैं तो हर डिजाइन में, एक ज्वेलरी की डिजाइन कर लो या एक मोबाइल में छोटा सा एक छोटी सी पार्ट भी हो रही है तो उसके लिए भी हमें एक्यूरेसी चाहिए होती है, तो हम फर्नीचर तो बहुत बड़ी बड़ी चीजें हो गई, यदि हम छोटे छोटे पार्ट की डिजाइन करते हैं उसमें भी प्रिसाइजली एक्यूरेसी चाहिए, उसके लिए हमें पहले से सारा वो मैथमेटिक्स जो सर ने बोला वो करनी पड़ती है। इवन इफ ये हमारे इंडस्ट्री में यदि वी अडॉप्ट दिस देन वी रिड्यूस द और लाइक जो भी हमें प्रॉब्लम आती है। एड टू अमिता, हमने ना सिर्फ ये एग्जांपल इसलिए लिया था मॉड्यूलर वाला टू मेक पीपल रियलाइज कि ये बहुत छोटा सा है एंड नॉर्मली क्या होता है इसके हम लोग जुगाड़ ज्यादा इजीली करते हैं, एक किचन का जुगाड़, एक बेड का जुगाड़ सबसे पहले बनता है बिकॉज हमें मालूम है वो काट के ठीक किया जा सकता है, तो कहीं ना कहीं हम उसको कंसिडर ही नहीं करते कि उसमें इतनी प्लानिंग करने की जरूरत भी पड़े व्हाइल डिजाइनिंग द बिल्डिंग, बिकॉज हमें लगता है वो तो जुगाड़ से बन सकता है, लेकिन वो कहीं ना कहीं एट द एंड ऑफ द डे मास स्केल प्रोडक्शन में कहीं रुकावट पैदा होती है। आज जो अगर हम इंटरनेशनली फॉर एग्जांपल जुनैद भाई विल बी एग्रीइंग, अगर वो कोई इटली से किचन लेके आते हैं तो वो पहले ही सब कुछ एसओपी दे देते हैं कंस्ट्रक्शन में कि मेरी किचन इतनी इतनी साइज की बनेगी, ऐसे ऐसे बनेगी, इसमें अगर आपको स्केच करेंगे तो हम फिट नहीं कर पाएंगे, तो फिर भी लेकिन 90% अगर काटने का नहीं करना है तो
तो अकॉर्डिंगली उस किचन को उतना ही बनाया जाता है. सो दैट इज वॉट द आइडिया इज रिवर्स, लाइक आइदर वी नीड टू डू रिवर्स इंजीनियरिंग और वी नीड टू डू लाइक यू हैव टू गिव अ स्पेसिफिकेशन आइदर एंड ऑर. अगर दोनों तरीके से ही काम हो सकता है बट आइडिया है कि मॉड्यूलर या मॉड्यूलैरिटी, जैसे स्मिता समबडी वाज आस्किंग मी मिशा और समथिंग कि 8x4 HDHMR या फिर इससे मॉड्यूलैरिटी को कोई इफेक्ट. सर मैम उनसे कोई फर्क ही नहीं पड़ता. मॉड्यूलैरिटी सिर्फ ये बोलती है कि अगर आपके पास ऐसे प्लैंक अवेलेबल है तो उसको अगर आपने पहले अपना डिफाइन किया है भाई 8x4 की जगह 8x7 भी बन सकता है. सर बेसिकली हेलो सर मेरा आंसर भी समझ सकते हैं इसको. जैसे अगर आप 2BHK के यूनिट्स बना रहे हैं 200, 3BHK के यूनिट्स बना रहे हैं, 4BHK के बना रहे हैं, तो वो भी एक मॉड्यूलैरिटी है सर. और को हाँ जी हाँ. यदि हम ये यदि BHK 2BHK हमने फिक्स फॉर्म में बना दी, मान लो कि बाहर की एनवेलप हमने फिक्स की हुई है, लेकिन अभी एक फ्लेक्सिबल डिजाइन भी काफी ट्रेंड में आने वाला इन इंडिया, बाहर को तो बहुत आ चुके हैं. तो अभी क्या है ना कि मेट्रो सिटी में स्पेस की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है और भी आएगी. तो फॉर दैट क्या करनी है कि ये जो मॉड्यूलर फर्नीचर पार्टीशन ईच एंड एवरीथिंग, इवन की बेड डाइनिंग टेबल स्टडी टेबल ईच एंड एवरीथिंग इज अ फ्लेक्सिबल डिजाइन, तो वो भी मॉड्यूलर फर्नीचर के अंदर ही आ जाता है सर. तो यदि हमने एनवेलप बना लिया मान लो 2BHK का या वन रूम सेट ही बना लिया और बंदे के पास रिक्वायरमेंट है ही हैव टू कुक, ही हैव टू स्टडी, ही हैव टू पार्टी, ही हैव टू रेस्ट इन दैट रूम. मान लो कि वो 10x12 का कमरा हो जाए या 14x15 का कमरा हो जाए, लेकिन ही हैव ओनली दैट स्पेस, दैट इज अ होल एरिया फॉर हिम. और उसके अंदर हमें ये सारे कॉन्सेप्ट लाने हैं तो हम कैसे करेंगे? तो हमें प्रिसाइजली स्टडी करनी होगी. और ये जो फ्लेक्सिबल फर्नीचर डिजाइन हो या फ्लेक्सिबल अपार्टमेंट डिजाइन हो, तभी हम एक्यूरेसी के साथ वो करें. तो इसके लिए हम ऐसे सॉफ्टवेयर भी यूज, अब मार्केट में काफी लोग इंट्रोड्यूस हो गए हैं, वैसे सॉफ्टवेयर यदि हम यूज करते हैं तो वो सारी चीजें जो रियलिटी में हम फेस कर रहे थे वो सारी पहले ही केस स्टडी करनी, क्रॉस चेक कर लिया एंड देन. हाँ जी इसमें मैं आगे एक चीज सिर्फ इतना ऐड करूंगा सॉफ्टवेयर से ज्यादा. अगर आर्किटेक्ट ने उस समय 250 फ्लैट के अंदर अगर ये साथ में आपने उसमें ये मिल जाए हमें कि ये प्रोसीजर है और इसके अंदर ये तरीके के इतने सेट ऑफ वार्डरोब इसमें लगा सकते हैं और उसकी डायमेंशन ये लग सकती है, तो मुझे लगता है अगर आपने ये रिलीज किया तो इट इज अ बिग चैलेंज फॉर यू. आपके ऊपर क्या चैलेंज आएगा कि ये उतना बड़ा अगर आपने प्रोसीजर रिलीज किया है तो बनना भी उतना ही पड़ेगा. तो देन दैट इज समथिंग विच विल एक्चुअली रिजल्ट इन अल्टीमेटली दैट इफ यू हैव सेट ऑफ सम प्रोसीजर कि भाई इतने इतने तरीके के हमारे पास 250 फ्लैट है, इन 250 फ्लैट में 10 तरह के कॉन्सेप्ट है, इस 10 तरह के कॉन्सेप्ट में इस तरह के फर्नीचर आप लगा सकते हैं. तो अगर आप जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग हमारे पास जिग्सॉ पजल्स होता है तो उसके साथ में एक पेपर मिलता है जिसमें लिखा होता है कैसे कैसे जिग्सॉ पजल बनाना है. तो अगर आर्किटेक्ट हमें या फिर कोई डिजाइनर हमें इस तरह जिग्सॉ पजल दे दे, ये जिग्सॉ पजल है और ऐसे ऐसे बना के आप बना लो, तो दैट कुड बी वन ऑफ द आइडियाज ऑफ मॉड्युलैरिटी. योगेश जी आई वॉन्ट टू एड हियर समथिंग. मॉड्युलैरिटी इज अ कंसेप्ट विच इज ऑलरेडी इन द मार्केट, ऑलरेडी इन द वर्ल्ड. नाउ जो भी इंडस्ट्री इसको जितना ज्यादा एक्सेप्ट करेगी, जितना ज्यादा फॉलो करेगी, उतना ही फास्टर ग्रो करेगी और ट्रांसपेरेंसी रहेगी और उतना ही ज्यादा वर्ल्ड में या कह लो मार्केट कैप्चर कर सकते हैं. If we are following modularity in a better way, in a broader way, so definitely we can reach up to globe. Yeah. एक ही जगह पर एक ही particular space के अंदर हम नहीं play कर सकते, because अगर मेरा furniture modular है, एक furniture का example लेती हूँ, because मैं designer हूँ, तो अगर मेरा furniture modular है, तो मेरा वो furniture not only up to a limit यहाँ तक but also and if the entire industry is following the same rule, the same pattern, then definitely that can go up to no limits. So it makes you independent. Yeah. And for Sheetal ji, that's the best part what Sheetal ji is saying, ki it is our, like hame as an hamara kya concern department hai, hum as a designer, hum as a modular, hum as a architect, hum as a manufacturer,
हम इसको ध्यान दें. आई वॉन्ट टू आस्क वन क्वेश्चन फ्रॉम राशिद जी. राशिद जी, द क्वेश्चन इज फ्रॉम यू, व्हाट इज द थ्योरी ऑफ मॉड्युलैरिटी? सर मैं खुद एक क्वेश्चन कर रहा हूँ आपसे जो अभी तक हुआ नहीं है मेरा पूरा. मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि अगर हम बिल्डर फ्लैट्स में जाते हैं, वो अपने 2 BHK 3 BHK 4 BHK यूनिट्स बनाते हैं, 200-200 यूनिट बन रहे हैं, तो वहाँ आप ये कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं? जहाँ फार्म हाउस बन रहे हैं, बड़े बड़े रेजिडेंस है, वहाँ कैसे यूज हो सकता है? सारी जगहों पे सर यूज होगी. हर जगह हो सकता है सर, क्योंकि साइजेस तो अलग हो गए ना सर. सर कैसे होगा सर, एट द एंड ऑफ द डे सर एक बात, स्विच एंड सॉकेट, स्विच एंड सॉकेट पूरा वर्ल्ड बना रहा है. एक आप एक घर में लगाओ, एक घर में लगाओ. योगी जी, मैं इसको अटेंड कर सकती हूँ? आपने बिल्कुल सही बात कही. आप इस जगह क्या कर रहे हैं, एक तरफ 2 BHK का एग्जांपल दे रहे हैं और एक तरफ एक फार्म हाउस का दे रहे हैं. सिर्फ साइज बड़ा हुआ है या और छोटा हुआ है, दैट्स इट. पैटर्न वही चलेगा. आप नहीं मैम, अगर पैटर्न कैसे कैसे वो चलेगा, फार्म हाउस की हाइट्स बड़ी होती है, फ्लैट्स की हाइट्स और लंबाई कम होती है. वहां अगर कोई वार्डरोब मैं अगर बना रहा हूँ, वार्डरोब में एक बना रहा हूँ 40 feet by 12 feet का, वहां पर जहाँ फ्लैट में 2 BHK के फ्लैट में मैं 3 feet by 3 by 8 की वार्डरोब बनवाऊंगा तो फर्क आ जाता है मैम? फर्क आएगा, लेकिन आपका मटेरियल जो है या तो सिंगल यूज होगा या डबल होगा. जैसे मैंने जो एग्जांपल यहाँ पे हमने दिया था कॉल पे, एक वार्डरोब का था. अगर वो वार्डरोब या तो 4 by 8 की होती या 8 by 8 की होती, मैं भी लेंथ हाइट एंड विड्थ की बात कर रही हूँ, एंड डेप्थ में वो एक स्टैंडर्ड जितना होना चाहिए उसका 2 feet 24 उतना ही होता. प्रॉब्लम तब आती है जब थोड़ा थोड़ा बढ़ जाता है. हमने ये बहुत ही एक्सप्लेन डिटेल में किया था कि कुछ कुछ इंचेस बड़ा हुआ था वहां से, जिसकी वजह से एक मैन्युफैक्चरर को एक अनदर पीस ऑफ वुड, प्लाईवुड यूज करना पड़ा. अब वो यूज करने के बाद जो बचा हुआ था वो सारा वेस्टेज मिल गया. अब वो वेस्टेज अपने ऊपर मैन्युफैक्चरर नहीं ले सकता, उसकी प्रॉब्लम है. वो या तो मुझ पर डालेगा, ठीक है, मुझे उसका कॉस्ट पे करना पड़ेगा, और अल्टीमेटली मैं कॉस्ट कहाँ से निकालूंगी, क्लाइंट से. एंड क्लाइंट विल नॉट अंडरस्टैंड दैट व्हाई यू आर चार्जिंग दिस मच फॉर दिस पर्टिकुलर पीस ऑफ वार्डरोब. तो वो मुझे पूरा कंसेप्ट जब बोलना पड़ता है ना कि इसमें इतना ज्यादा हो गया तो इसकी वजह से मुझको डबल मटीरियल लगाना पड़ा, तो मटीरियल वो यूज भी नहीं हुआ और उसका कॉस्ट भी पे किया. अब ये कहाँ से सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हुई, एक आर्किटेक्ट ने डिजाइन बना दिया, ठीक है, जब उसको साइट पे एग्जीक्यूट किया गया उस टाइम पे इस चीज को अगर कंसेप्ट को हम ध्यान में रखें कि फर्नीचर बनाने वाले पर्सन ने, जो भी डिजाइनर होगा, मैन्युफैक्चरर फर्नीचर होगा या व्हाटएवर जो भी बनाएगा, उसके स्टैंडर्ड रॉ मटेरियल जो मार्केट में मिलता है या उस रॉ मटेरियल को यूज करने का स्टैंडर्ड फॉर्मेट क्या है, अगर उस हिसाब से उसने चला होता तो ये जो कुछ इंचेस एक्स्ट्रा थे ये वो वहां नहीं होते, और अगर वो वहां नहीं होते तो कवर हो जाती वो पूरी डिश. सो बेसिकली आपका जो क्वेश्चन है कि फार्म हाउस में कैसे होगा 2 BHK में, तो हो गया. कंसेप्ट हमें पकड़ना है, कंसेप्ट अगर हम सेम लेके चलेंगे, दो टुकड़ों को आपस में जोड़ना है, फिर अब उसको अंडरस्टैंड हियर इज कि इन द टोटल कंस्ट्रक्शन मटेरियल स्पेसिफिकेशन जो हम एक बजटेड उसमें बनाते हैं, एक BOQ में बनाते हैं, देयर आर आइटम्स जो होलिस्टिक इंडस्ट्री में कुछ कंप्लीटली मॉड्यूलर सेटअप में आ गए हैं, ठीक है, और देयर आर आइटम्स जो आने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है. जैसे मॉड्यूलर हम किसी में भी इंसर्ट कर सकते हैं, सो ट्राई एंड अंडरस्टैंड कि आप छोटे से छोटी चीज में भी मॉड्यूलरिटी इंसर्ट कर सकते हो और बड़ी से बड़ी चीज में भी. तो कहने का मतलब बहुत सिंपल है कि मॉड्यूलरिटी या मॉड्यूलर, सो मॉड्यूलरिटी इज वेरी न्यू फॉर अस. हम लोग इतना मॉड्यूलरिटी समझते नहीं थे, तो टाइम लगेगा, बट मॉड्यूलरिटी से जो स्टैंडर्ड ऑफ प्रोसीजर्स निकाले गए हैं वर्ल्ड ओवर, जैसे योगेश जी बात कर रहे हैं स्विच सॉकेट्स के लिए, स्विच सॉकेट्स का एक सेटअप बनता है, एक मॉड्यूल बनता है जिसके हिसाब से आप कहते हो सर 3x3 की प्लेट होती है, 4x3 की होती है, 5x3 होती है, 5x5 होती है, ठीक है, 8x3 होती है, लेकिन उसके अलावा तो आपको नहीं मिलती ना सर. आप कल को बोलो मुझे 16x10 की प्लेट दे दो तो वो नहीं दे सकते ना आपको. तो दे हैव ऑलरेडी वर्कड आउट अ मॉड्यूलर सिस्टम फॉर देयर स्टैंडर्ड्स. तो आप चाहे एंकर रोमा बनाए, चाहे वो श्नाइडर बनाए, चाहे वो आपका CNS बनाए या MK बनाए, ठीक है, वो बनाएंगे उसी सेटअप पे, क्योंकि उन सब ने उस मॉड्यूलरिटी को
ग्रास्प कर लिया है और वो चाहते हैं कि पूरी दुनिया इसी मॉड्यूलर सिस्टम पे चले. सेम गोज विद मॉड्यूलर किचन. जब आप किचन बनाने जाते हो सर, आपको पता है कि 5-6 आइटम्स तो सारे क्लाइंट को चाहिए ही चाहिए, तो उनका डब्बा तो सर उतना बनेगा ही बनेगा, आप कुछ कर नहीं सकते. बाकी जगह जहां प्ले कर सकते हो, हाँ, 1-8 इंच की जगह बच गई आपके किचन में, आपने ओपन बॉक्स बना दिया, उसमें लाइट लगा दी, आपने प्लेफुल कर दिया. बट क्या किया किचन वालों ने भी, क्या कर रहा कि यार उन्होंने पूरा मॉड्यूलर के ही रूपरेखा में किया. उनके जो भी डब्बे बन के आते हैं वो या तो 2x2x2 के डेप्थ के आएंगे, या 3x2x2 के डेप्थ के आएंगे, या वो जितने के भी आएंगे, बट वो एक मॉड्यूलर सेटअप में चल रहा है सर. तो कहने का मतलब क्या है, एवरीवन इज ट्राइंग टू अचीव देयर ओन मॉड्यूलैरिटी. दे हैव नॉट येट अचीव्ड 100% ऑफ इट, बट जहां जहां जितना जितना वो करते जा रहे हैं उतना उतना बेटर होते जा रहा है. और जितनी भी स्पेसेस अब क्रंच होती जाएंगी, तो आप देख रहे हैं कि आजकल मर्फी बेड्स बहुत चल रहे हैं. तो व्हाट इज अ मर्फी बेड? मर्फी बेड इज अ मॉड्यूलर सेटअप ओनली ना. आपने वो दीवार पे उसको टांगा है, आपने नीचे निकाल दिया, ठीक है. तो आने वाले टाइम पे क्या हुआ कि जिनके स्टूडियो अपार्टमेंट्स होंगे वहां मर्फी बेड ही लगाया जाएगा, क्योंकि कोई नहीं चाहता यार 24 घंटे मेरा बेड खोला रहे. मैंने खोला रात के लिए सोने के लिए, वापस ऊपर दीवार की तरफ लगा दिया. तो इट इज ऑल अबाउट मॉड्यूलर सेटअप. तो वो हर एक क्लाइंट, प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट, टाइपोलॉजी टू टाइपोलॉजी फर्क पड़ता है, बट ये है हर जगह सर. जैसे एक छोटा सा एग्जांपल, अगर आपको 3 digit याद होगा तो मैं उसके एक एग्जांपल देता हूँ. कि डेफिनेशन में जाएंगे तो बहुत हम फंस जाएंगे. तो एक बहुत सिंपल सी बात बोलता हूँ सर, ये मेरे शर्ट है, इस शर्ट में ये बटन है. देखो सर, यहाँ देखो, ये शर्ट है, ये बटन है सर, इस पे मैंने डाल के इसको लॉक कर दिया. ये भी एक सेटअप प्रोसीजर से हुआ. ये अगर हम मॉड्यूलैरिटी से, ये भी एक मॉड्यूलैरिटी बात कर रही है, हर बार ये जब घुसेगा ऐसे ही लॉक हो जाएगा, इसके बाद लगने के बाद निकलेगा नहीं. तो दैट सेट ऑफ प्रोसीजर इज कॉल्ड द थ्योरी ऑफ मॉड्यूलैरिटी. आप यहां समझना. तो दैट इज, अब बिकॉज वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, आई वॉन्ट समबडी टू गिव मी एन एक्सप्लेनेशन व्हाट इज द I guess just it's just playing with the modules. You have a basic modules and you can play with them, and you know the modules and you can make the thing jitna marzi aap bada bana lo us modules ko use kar ke. I guess that is, but I think mujhe ek doubt ho raha hai yahan pe. I mean, question about this. Yeah. So iske andar don't you think it constrains you from playing with some forms and everything? Like I want to make a kitchen which is like which is in the slab should be in a S shape or something like that. You're not getting it. आपने जब construction plan किया, जब construction plan किया, तभी तो आपने plan किया ना कि मैंने L shape kitchen लेनी है, कितनी बड़ी लेनी है. नहीं, I'm talking about playing with the forms. I'm saying you can take anything. Yeah. What is the process? Like it is just talking about one thing. मैं फिर बोलता हूँ, दो मॉड्यूल आपस में कैसे जुड़े, इसको मॉड्यूलैरिटी थ्योरी बोलती है. तो अगर आपने 12x10 की किचन बनाई, तो 12x10 की किचन जाके 12x10 कैसे प्लेस हो जीरो वेस्टेज के साथ, उस थ्योरी को थ्योरी ऑफ मॉड्यूलैरिटी कहते हैं. ये नहीं कह रही कि आपने मॉड्यूलर बनाना है, वो कह रही है कि 12x10 की किचन अगर आपने बनाई तो जीरो वेस्टेज के साथ वहां कैसे बने, जीरो इकोनॉमिकल थ्योरी के साथ कैसे बने, वो प्री डिफाइन करने को मॉड्यूलैरिटी कहती है. I got your point totally. I'm just asking कि हम इस मॉड्यूलर कॉन्सेप्ट्स को ले लेके, डोंट यू थिंक एवरीथिंग शुड विल लुक द सेम आफ्टर दैट? देयर इज नो अ लिटिल देयर इज. देखो ये आज के एक्चुअली टॉपिक से भटक जाएंगे, क्योंकि थ्योरी ऑफ मॉड्यूलैरिटी हम पढ़ रहे हैं. ये एक बहुत ही टफ टॉपिक था, which we took it and we wanted to explain the people ki what is this all about. Agar hum isko explanation samjhenge to hame kya samajhna hai ki agar aapne kitchen banwani hai, agar as a designer agar aapko kuch banwana hai, to agar aap set up rules, agar aapke mind mein pata ho ki wo kya uski limitations hai, aur wo limitations ko agar aapne pehle hi apne set up rules, apne SOPs bana liye, to aapko kaam karne mein easiness hogi. Wahan jo banda kaam kar raha hoga usko pata hoga mujhe kya karna hai, mujhe kya banana hai. So it is not about creativity, it's not challenging that, it's just challenging the procedure. कि हम लोग जो जुगाड़ बाद में करते रहते बैठ के, वो जुगाड़ करने की नौबत तब आती है जब प्री प्लानिंग नहीं करते. अगर हम प्री प्लानिंग करके चलेंगे, चाहे जैसा मर्जी डिजाइन बनाए, अगर हम बात करते हाईएस्ट एंड डिजाइन,
उसके पीछे प्लानिंग है। आप बिना प्लान के अगर आप बताओ आप ऐसा काम करते हो फ्लाई पकड़ते हो काटने चालू करते हो बनाने के लिए, आप फ्लाई पकड़े सीधा काटने चालू करते हो, पहले कहीं बनाते हो कि मुझे क्या बनाना है। तो अगर जब बनाते हैं तभी तो हमें सेटअप प्रोसीजर ले लेना है कि जब मैं बनाऊंगा तो फिर क्या क्या ध्यान रखनी है। तो वो ध्यान रखने की चीज को ही थ्योरी ऑफ मॉड्युलैरिटी कहते हैं। Sir, can I add something here? Karanji, if you go for a organic safe for kitchen platform, then you know कि हमने ऐसी safe बनाई है, तो यदि हमने एक प्लाई लिया उसमें से हमने एक safe निकाली, जो जो waste safe निकली है, तो as a designer you know कि ये जो material waste हुआ है मैं इसको किस part में अपने design में include कर सकता हूँ। Right. जहाँ पर हम अपने मॉड्यूल्स को बेसिकली इंटरचेंज कर सकते हैं, जो उसको बिना बेसिक उसको डिस्टर्ब करे बिना हम उसको इंटरचेंज कर सकते हैं। अगर हमें ध्यान हो, हम एक गेम खेलते थे बचपन में, आई डोंट नो, वो प्लास्टिक के डिफरेंट मॉड्यूल्स होते थे, सेम साइज के होते थे, सेम साइज के होते थे, और हम कहीं भी इंटरचेंज कर लेते थे उसको। ठीक है, तो दैट इज समथिंग जो मैन्युफैक्चरर एक मॉडल बना रहा है बिना अपनी वेस्टेज को बढ़ाए हुए, वो मॉडल बनाया आपने 400, 600, 900, 1200 के मॉडल बने आपके, डिजाइन उसका सबका एक है, और उसको हमने कैसे भी चाहे उसको मिक्स कर लिया। आपको 600 चाहिए 600 ले लीजिए, 400 चाहिए 400 ले लीजिए, मॉड्यूल ऐसे कैसे फिट हो जाएगा उस पर्टिकुलर विड्थ के अंदर या हाइट के अंदर, मतलब आप उसको बेसिक फॉर्म को डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं वहां पर। ठीक है, ठीक है, आई टेक इट। अरोही जी वांट टू से लास्ट, अरोही जी बिफोर आई कंक्लूड द मीटिंग। सो दिस क्वेश्चन इज फॉर योगेश जी एंड मयंक जी, क्या आने वाले टाइम पे 10 फीट वुड बी अ मॉड्यूल फॉर प्लाई एंड डोर्स? क्या चीज, क्या चीज, क्या चीज? फ्यूचर में, फ्यूचर में। हां, क्या 10 feet doors and 10 feet plywood and 10 foot plywood. Actually, देखो, there is a lot of I cannot, मैं तो ये बोलता हूँ, मैं कुछ और बोलूँगा। मैं तो ये बोलता हूँ कि अगर इंडिया को I'll say something else, how the theory of modularity can bring change in India. I'll give you one example. What I feel, it's not for everybody, it's my way. Like I think from my mind, मेरा mind क्या कहता है? मेरा माइंड कहता है कि अगर हम पूरे इंडिया के स्टैंडर्ड को थोड़ा सा डिफरेंट कर दें, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे बिलोंग नहीं करता, तो होगा क्या, हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को हमेशा एज मिलेगा। फॉर एग्जांपल, हमारे यहाँ प्लाईवुड साइज इंटरनेशनल साइज से मैच करता है 1220x2440, और हम लोग इस स्टैंडर्ड को थोड़ा अनचेंज कर दें और हम अपने यहाँ स्टैंडर्ड ले आए 1330x2550, थोड़ा सा चेंज कर दिया हमने, अब इतने से चेंज के अंदर हमारा डोमेस्टिक मार्केट इतना ग्रो कर जाएगा जिसको आप सोच भी नहीं सकते, इंटरनेशनल प्लेयर आ ही नहीं सकता। तो ये थ्योरी ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन कर सकती है कि हमने बिल्कुल हल्का, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ छोटा एग्जांपल देता हूं, चाइना अडैप्टेबल है, वो पूरे वर्ल्ड को माल बेचता है, लेकिन पूरा वर्ल्ड चाइना को माल नहीं बेच सकता, क्योंकि चाइना को माल खरीदने के लिए हमें चाइना की रिक्वायरमेंट फुलफिल करनी पड़ती है और वो चाइनीज में होना चाहिए। जूम चाइना में सक्सेसफुल क्यों नहीं है? क्योंकि वो जूम चाइना में चाइनीज में नहीं लिखा हुआ, इंग्लिश में है। अडैप्टेबिलिटी हमारी बहुत इजी है फॉर द इंटरनेशनल मार्केट, तो दैट इज व्हाट अडैप्टेबिलिटी, प्रोसीजर, मॉड्युलैरिटी, मतलब कैन बी, इट इज मच बियॉन्ड, इट इज अ वेरी हेवी चैप्टर एक्चुअली। What is NPC? NPC stands for National Forum for People of Construction. As the name suggests, NPC is created to build a network with the pillars of the construction industry. This network has been created during the tough condition when everyone of us is under lockdown. Yet it is a platform where we establish relationships, share ideas, and can help each other in many ways virtually.
we have 6 pillars in MPC: architects, designers, manufacturers, contractors, engineers, suppliers.